मारिया और बारह महीने ये कहानी मारिया की है जो एक खूबसूरत समझदार और नेक दिल लड़की थी मारिया अपने वालिद पेट्रोस और अपनी सोतेली माँ हेलेना के साथ एक खूबसूरत गांव के किनारे रहती थी उनका घर एक बड़े खेत के करीब था जहां हर तरफ हरियाली और खुशबू का राज था उनके गांव के लोग उनके खेत से ताज़ा सब्जियां और फल खरीदने आते थे और हर वक्त रौनक लगी रहती थी मारिया के वालिद पेट्रोस बहुत अच्छे और मेहनती इंसान थे वो एक कामयाब ताजिर थे और महंगे कपड़ों और मसालों की तिजारत करते थे लेकिन उनके काम की वजह से वो अक्सर सफ़र पर रहते थे और मारिया को अपनी सोतेली माँ के रहम व करम पर छोड़ जाते थे मारिया की ज़िंदगी आसान नहीं थी जब वो सिर्फ़ पाँच साल की थी तो उसकी माँ का इंतकाल हो गया था मारिया की माँ के जाने के बाद पिट्रोस ने एक औरत हेलेना से शादी की ताका मारिया की देखभाल हो सके हेले बज़ाहिर बहुत मेहरबान लगती थी लेकिन हकीक़त में वो मारिया से हसद करती थी जब पेट्रोस सफर पर जाते तो हेलेना मारिया पर बेजा सख्ती करती और इसे बहुत ज्यादा काम देती लेकिन मारिया कभी शिकायत नहीं करती थी क्योंकि वो दिल की बहुत साफ और सब्र करने वाली थी एक दिन पेट्रोस को एक लंबे कारोबारी सफ़र पर जाना पड़ा जैसे ही वो रवाना हुए हैलिना ने मौके का फ़ायदा उठाया और मारिया को खेत से सब्ज़ियां लाने भेज दिया मारिया खेतों की तरफ़ जा रही थी कि रास्ते में इसे एक अजीब सी रोशनी नज़र आई वो रोशनी एक पुराने ग़ार से आ रही थी ये ग़ार आम दिनों में सुनसान रहता था लेकिन आज वहां कुछ हलचल थी मारिया ने सोचा ये क्या हो सकता है और तजस के मारे रुक गई जब मारिया ने ग़ार के अंदर झांका तो वहाँ बारह आदमियों को बैठे देखा जो हंसी खुशी बातें कर रहे थे इनमें से एक ने मारिया को देखा और मुस्कुराते हुए कहा ए प्यारी लड़की तुम्हारा नाम किया है मारिया ने अपना नाम बताया फिर एक आदमी ने पूछा अच्छा ये बताओ तुम्हारे ख्याल में कौन सा महीना सबसे अच्छा है मारिया ने कहा मेरे ख्याल में हर महीना खास होता है हर महीने की अपनी खूबसूरती और अपनी अहमियत है फिर मारिया ने कहा जनवरी की बर्फ सब कुछ सफ़ेद कर देती है फरवरी में बारिश से ज़मीन खुशबू देने लगती है मार्च में बिहार आती है और फूल खुलते हैं अप्रैल की हरियाली मई का हल्का मौसम जून की पकने वाली फसलें जुलाई की बारिश अगस्त का खुशगवार मौसम सितंबर की तब्दीली अक्तूबर की ठंडक नवंबर का सुकून और दिसंबर के त्यौहार सब कुछ खूबसूरत है ये बातें सुनकर बारह आदमी बहुत खुश हुए उन्होंने कहा हम ही बारह महीने हैं और तुम्हारी मुस्बत सोच ने हमें बहुत मुतासर किया है अपनी टोकरी ले आओ हम इसे इनाम से भर देते हैं मारिया घर वापस आई और जैसे ही टोकरी खोली वो हैरान रह गई टोकरी सोने के जेवरात से भरी हुई थी मारिया की खुशी का कोई ठिकाना ना रहा लेकिन जब हेलेना ने यह देखा तो वो हसद से भर गई इसने सोचा अगर मारिया को इनाम मिल सकता है तो मुझे क्यों नहीं अगले दिन वो अपनी टोकरी लेकर इसी गार में गई बारह महीनों ने इससे भी वही सवाल किया तुम्हारे ख्याल में कौन सा महीना सबसे अच्छा है हेलेना ने नाक चढ़ाई और कहा मेरे ख्याल में कोई महीना अच्छा नहीं होता हर महीना बेकार होता है सर्दी बारिश कीचड़ गर्मी सब कुछ नाकाबिल बर्दाश्त होता है बारह महीने हैरान रह गए लेकिन उन्होंने कहा ठीक है हम तुम्हें भी इनाम देते हैं अपनी टोकरी ले आओ उन्होंने हेलेना की टोकरी भरी और ऊपर पते रख दिए हेलेना खुशी खुशी घर लौटी और दिल ही दिल में सोचा कि वो इस सोने और जेवर की नुमाइश करेगी और खूब दिखावा करेगी लेकिन जब इसने टोकरी खोली तो वो सिर्फ पत्थरों और कांटों से भरी हुई थी हेलेना गुस्से से मारिया के पास आई और परेशानी से बोली ये मेरे साथ क्यों हुआ मारिया ने नरमी से जवाब दिया जब उन्होंने तुमसे पूछा था कि कौन सा महीना बेहतर है तो तुमने क्या कहा हेलेना ने कहा मैंने कहा कोई महीना अच्छा नहीं होता मारिया ने कहा अगर तुम दूसरों की खूबियों को नहीं पहचानोगी और हमेशा मनफी सोच रखोगी तो इनाम कैसे मिलेगा इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि मुस्बत सोच और दूसरों की अच्छी खूबियों को तस्लीम करने से हमें इज्जत और इनाम मिलता है लालच और हसद इंसान को नुकसान पहुंचाता है और हमेशा नाकामी का बायस बनता है हर मौसम और वक्त की अपनी अहमियत है हमें ज़िंदगी के हर पहलू की कदर करनी चाहिए